यहाँ पे अपने पास है भाई दिवाली वाली फुलझड़ी जो आप लोगों ने भाई 100% जलाई होगी। और यहाँ पे अपने पास बहुत सारे पटाखे हैं, इनकी पैकिंग चल रही है क्योंकि आने वाली वीडियोस के लिए हम इनको फिर से स्टोर करके रख रहे हैं और इसको जला के दिखाएंगे आज हमारे ललित भाई साहब। लो ललित खोल लो। तो भाई यहाँ से निकल चुकी है। दोस्त बचपन में जलाई है कभी? इसको मैंने बचपन में बहुत जलाई और अभी भी जलाता ही आ रहा हूँ। ऐसा चल ठीक है, आज और जला दे। तो जब तक हम इसको आग लगा रहे हैं तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करो, चैनल को करो सब्सक्राइब फटाफट से। ओके दोस्त दूर रखना। ओ भाई साहब काफी अमेजिंग है यार। और भाई बिना फुलझड़ी के दिवाली हो जाए ऐसा तो हो भी नहीं सकता। दिवाली आने में मात्र 20 दिन बचे और 20 दिन में हम बहुत खतरनाक वाला कंटेंट देने वाले हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। ओके वीडियो को लाइक करो, चैनल को करो सब्सक्राइब फटाफट से।